I love you, Jaan. Please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट आपका दोस्त रिंगटोन भी। तो दोस्तों मैं आपके लिए कोई न्यू इंटरव्यू वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो दोस्तों मेरे कमेंट आता है आई लव यू जान नाम का इंटरव्यू बनाना, तो मैं आई लव यू जान नाम का इंटरव्यू लेके आ चुका। अगर फर्स्ट टाइम आया तो एंड तक बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का इंटर्न चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, मैं आपको इस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों से पहले मैं आपको ये बता दूँगा, आपको इंटर्न सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को बता देना, मैं आपको बता दूँगा इंटर्न कैसे सेट कर सकते हो। अगर आपको किसी भी नाम का इंटर्न चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, मैं आपको इस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों से पहले मैं आपको ये बता दूँगा, अगर आपको इंटर्न सेट करने में कोई दिक्कत है तो आप मेरे को कमेंट कर देना। और अभी तक आप मेरे को चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या आएगा, जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन से फिर वहाँ जाकर अपने नाम का इंटर्न डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। और अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन देखा गया। यहाँ आपको कोई दिक्कत हुई तो आप मेरे को इंस्टाग्राम में मैसेज कर देना, वहाँ में ढेर सारी बात हो सकेगी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अपने वीडियो, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। ख्याल रखो अपनी फैमिली का। I love you, Jaan. Please pick up the phone. I love you, Jaan. Please pick up the phone. I love you, Jaan. Please pick up the phone. I love you, Jaan. Please pick